एट सम पॉइंट ऑफ टाइम सारे मोटे लोगों ने कभी ना कभी तो सोचा ही होगा वेदर लूजिंग वेट वुड इम्पैक्ट द साइज ऑफ देयर पैकेज और नॉट। इट्स अ वेरी जेन्युइन क्वेश्चन। आई एम प्रीटी श्योर आपने भी ये कभी ना कभी तो सोचा ही होगा। इनफैक्ट व्हेन वुमेन आर लूजिंग वेट उनका भी कंसर्न होता है वेदर लूजिंग वेट वुड इम्पैक्ट द साइज ऑफ देयर ब्रेस्ट एंड हिप। सो यू आर नॉट अलोन। क्वेश्चन आपका जेन्युइन है बट इसको आंसर करना मेरे लिए थोड़ा ऑकवर्ड है। सो अगर आपको पीनिस साइज के बारे में इंटरेस्ट नहीं है प्लीज़ ये वीडियो आप इधर एग्जिट कर दीजिए। यू डोंट हैव टू वॉच दिस वीडियो इफ़ यू आर नॉट इंटरेस्टेड। ओके सो ये वीडियो अगर आप अभी भी देख रहे हैं यू वॉन्ट टू नो वेदर लूजिंग वेट विल इम्पैक्ट द साइज ऑफ योर पीनस। दोस्तों मैंने खुद 65 केजीज कम किया है और शुरू करने से पहले मेरे दिमाग में भी ये क्वेश्चन आया करता था। इस वीडियो में मैं आपसे जो भी चीज़ शेयर करने वाला हूँ इट इज़ माई पर्सनल एक्सपीरियंस, इट इज़ नॉट रिसर्च बैक्ड। एडिशनली मैंने 5-6 लोगों से और पूछताछ की जो खुद 40-50 केजीज कम कर चुके हैं। सो मैंने एक छोटी सर्वे कंडक्ट की थी। सो नाउ द क्वेश्चन इज क्या वेट लॉस करने से आपके पीनस का साइज बड़ा होता है? And the answer is yes, it makes a huge difference. इसके भी 3 explanation है मेरे पास। जब आप fat loss करते हैं you lose fat from all parts of your body. आपके हाथों से fat जाता है, चेहरे से, गले से, पैरों से and साथ के साथ आपकी groin area से भी fat जाता है। Basically आपके penis के आसपास के area को groin बोलते हैं and जब आप fat loss करते हैं वहाँ से भी fat जाता है and आपके penis का full length size निकल के आता है। इसका मैं आपको एक real life example देता हूँ। Think of a fire hydrant covered in snow. उसका सिर्फ tip आपको दिखाई देता है but snow melt होने के बाद आपको पूरा हाइड्रेंट दिखाई देता है। सो आपका फैट भी स्नो की तरह है। इसको कम करो एंड आपका पूरा हाइड्रेंट दिखाई देगा। यू विल बी शॉक्ड कि आपके फैट के अंदर कितना साइज छुपा रह सकता है। सेकंड रीजन, आई फील लाइक ब्लड फ्लो भी इंप्रूव होता है आफ्टर लूजिंग वेट which can lead to bigger, fuller and thicker erections. आपने भी नोटिस किया होगा that your erections are not always the same size. On some days you are smaller than usual. So obviously अगर blood flow improve होता है your erections can also be slightly bigger. Third reason, जब आप weight loss करते हैं आप usually एक healthy diet and lifestyle follow करते हैं। Usually लोग एक balanced and nutrient dense diet follow करते हैं जिसमें vitamins and minerals भर के होते हैं। I feel like जब आप अपने teenage में होते हैं and आप एक healthy nutritious diet follow करते हैं you can grow to your full potential. So I feel like क्योंकि मैं भी teenager था weight loss के time following a healthy balanced diet might have helped me grow to my full potential. Again guys, this is not research backed. I am talking from my experience. But there is research on stunting. आपने stunting के बारे में सुना ही होगा। जब teenagers एक nutrient deficient diet follow करते हैं उनकी height stunt हो जाती है। They do not grow to their full potential. You will be shocked guys कि fat loss के बाद कितना size difference आ सकता है। Even if it is half an inch goes a long way. No pun intended. Now obviously हम एक और factor बोल रहे हैं which is confidence. जब आप effort डाल के weight loss करते हैं you are more confident in your own body so you are more likely to be happier with your package. So agar aap ek young individual hain who is concerned about the size of his package maybe this video is a wake up call. Agar aapko improve karna hai then go hit the gym, start lifting weights, start eating clean and prioritize your sleep. So in 3 points ko dimag mein rakh ke I would like to conclude that definitely losing fat can help make your penis look bigger, get harder erections and definitely help it grow to its full potential. Guys jab aap mote hote hain your testosterone levels can drop by 50-60-70%. Usually teenage mein logo ka sabse high testosterone level rehta hai. So make the most out of it. Apne teenage mein it is the easiest for you to lose fat and build muscle. Focus on following a healthy diet. मैंने इस चैनल पे बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए हैं, बहुत सारे डाइट प्लान्स अपलोड किए हैं। आप उनमें से कोई सी भी एक डाइट प्लान लेके कस्टमाइज कर सकते हैं एज पर योर नीड्स। मेक श्योर कि आप हफ्ते में एटलीस्ट 4-5 टाइम्स वेट ट्रेनिंग कर रहे हैं एंड ट्राई टू मेंटेन अ हेल्दी बॉडी फैट परसेंटेज। नेचुरली आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल बढ़ जाएगा। ऑल्सो प्लीज फॉलो अ गुड वर्कआउट प्रोग्राम। अगर आपको मेरा वर्कआउट प्रोग्राम चाहिए दैट हैज हेल्प मी एंड हंड्रेड्स ऑफ अदर इंडिविजुअल्स टू लूज फैट एंड बिल्ड मसल देन यू कैन चेक आउट माई वेबसाइट shopbigman.in. पिछले 2 साल के ट्रायल एंड एरर के बाद मैंने ये वर्कआउट प्रोग्राम बनाया है सो दैट आपको अपना टाइम वेस्ट ना करना पड़े। अगर आप एक बिगिनर हैं एंड आपको कोई आइडिया नहीं कि मैं जिम में क्या करूं, कौन सी एक्सरसाइजेस करनी है, व्हाट टाइप ऑफ कार्डियो डू आई डू, हाउ डू आई ग्रो माय मसल्स, देन यू मस्ट चेक आउट माय प्रोग्राम। इस प्रोग्राम में मैंने मेंशन किया है कि आप कौन सी एक्सरसाइजेस फॉलो कर सकते हैं टू लूज फैट एंड बिल्ड मोर मसल्स। मैंने आपको एग्जैक्ट नंबर ऑफ सेट्स, रेपिटेशंस एंड साथ के साथ डिटेल्ड वीडियो ट्यूटोरियल्स भी प्रोवाइड किए हैं। अगर आपको एक्सरसाइज करना नहीं आता है आई हैव मेड इट सिंपल। मैंने आपको इन डिटेल ट्यूटोरियल्स प्रोवाइड किए हैं। ये प्रोग्राम मैंने ऐसे सोच के ड्राफ्ट किया था कि कोई भी बिगिनर
को आराम से फॉलो कर सकता है विदाउट एनी एम्बैरेसमेंट। काफी सारे जिम ट्रेनर्स मोटे लोगों से ऐसी एक्सरसाइजेस कराते हैं विच आर नॉट इजी टू डू एंड पुट्स देम इन अ वल्नरेबल सिचुएशन एंड उनको एम्बैरेसमेंट फील होता है। आई हैव बीन थ्रू द जर्नी मायसेल्फ गाइस। मैंने अपनी पूरी नॉलेज कंबाइन करके ये प्रोग्राम ड्राफ्ट किया है। ये प्रोग्राम फॉलो करके मैंने 180-200 kg की डेडलिफ्ट लगाई है, 140 kg की स्क्वाट लगाई है। सो हाइपरट्रॉफी के साथ साथ आपको स्ट्रेंथ भी मिल रहा है इसमें। काफी सारे लोग फॉलो कर रहे हैं पिछले 6 महीनों से एंड यू कैन क्लियरली सी द रिजल्ट्स। दे ऑल आर इन अमेजिंग शेप नाउ। नो मोर मैन बूब्स, नो मोर बेली फैट। आप देख सकते हैं इन लोगों का शेप, दे ऑल लुक अमेजिंग। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग गाइज। आई होप इस वीडियो से आपके डाउट्स क्लियर हो गए हो। अगर आपको और कोई क्वेरी हो प्लीज लीव इट इन द कॉमेंट सेक्शन। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। आई सी यू इन द नेक्स्ट वन। बाय बाय।